السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العلي العظيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم آت نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. تمام طلبہ و طالبات کا اور تمام اسٹوڈنٹ کا اس درس میں استقبال ہے. ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین آج کے اس ہمارے درس کو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں نجات کا ذریعہ بنا، دنیا میں بھی یہ درس ہمارے لیے باعث ہدایت اور رحمت ہو، مرنے کے بعد عذاب جہنم اور قبر سے نجات کا ذریعہ ثابت ہو. آج کے درس کی شروعات ہوتی ہے، وَيَأْتِيهِ رَجُلٌ قَبِيحُ الْوَجْهِ قَبِيحُ الثِّيَابِ مُمْطِنُ الرِّيحِ فَيَقُولُ أَبْشِرْ بِالَّذِي يَسُوكَ هَذَا يَوْمُكَ الَّذِي كُنْتَ تُوعَدْ فَيَقُولُ مَنْ أَنْتَ فَوَجْهُكَ الَّذِي يَجِيءُ بِالشَّرْ فَيَقُولُ أَنَا عَمَلُكَ الْخَبِيثُ فَيَقُولُ رَبِّ لَا تَقِمِ السَّاعَةِ. یہ مسند احمد کی 8553 نمبر کی روایت ہے، 534 نمبر کی روایت ہے. اس کا ترجمہ ہوتا ہے کہ انسان سے قبر میں جب سوالات ہو جاتے ہیں، سوالوں کے جواب میں چاہے کامیاب ہو یا ناکام ہو، اس کے بعد جو مرحلہ آتا ہے وہ عمل سے ملاقات کا مرحلہ آتا ہے. جو کچھ انسان عمل کرتا ہے وہی اس کے ساتھ قبر میں، قیامت میں، برزخ میں، میدان محشر میں، پل صراط میں رہے گا. اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ سب سے پہلے اپنے اعمال کی اصلاح کی کوشش کریں. کتاب میں عبارت دیکھیے، پھر اس کے بعد ایک بدصورت بدترین لباس پہنے ہوئے بدبودار شخص آتا ہے. رب کریم ہمارے اعمال کی اصلاح فرما دے. یقیناً یہ منظر پڑھ کر کے اور سن کر کے دل میں بڑا ڈر اور خوف پیدا ہو رہا ہے کہ انسان کے قبر میں نہ اس کا باپ جائے گا، نہ اس کی ماں جائے گی، نہ اس کا شوہر جائے گا، نہ اس کی بیوی جائے گی، نہ اس کا بیٹا جائے گا، نہ اس کی بیٹی جائے گی، نہ بھائی نہ بہن، کوئی نہیں جائے گا. ہر شخص کے قبر میں اس کا اپنا اچھا یا برا عمل جائے گا. اس لیے ہمیں اپنے اعمال کو کسی رشتے دار کی وجہ سے برباد نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ باپ ہو، چاہے وہ ماں ہو، چاہے وہ بیٹا ہو، چاہے شوہر ہو، چاہے بیوی ہو، کوئی بھی شخص ہو، ہمیں سب سے پہلے اپنے اعمال کو درست رکھنا ہے، اپنے اعمال کی اصلاح کرنی ہے. اور اگر ہمارا کوئی رشتہ دار ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہم اپنے اعمال کو برباد کر لیں، اپنے اعمال کو گندا کریں، یا ہم شریعت کی مخالفت کریں، تو ہمیں وہی سوچ لینا چاہیے کہ یہ شخص ہمارا دشمن ہے، دوست نہیں ہے. کیونکہ ہمارا عمل اگر برباد ہو گیا تو برزخ میں، قیامت میں یا قبر میں کوئی بھی ساتھ دینے والا نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد ایک بدصورت، الفاظ حدیث ہیں قبیح الوجھ. بدصورت انسان کو اگر آدمی دیکھ لیتا ہے تو اس کا ذہن اور دماغ ویسے ہی پراگندہ ہو جاتا ہے. اور بدصورت کے ساتھ ساتھ اگر کوئی آدمی گندا سندا کپڑا بھی پہنا ہو، میلا کچیلا کپڑا پہنا ہو، تو اور زیادہ آدمی کو کراہیت ہوتی ہے. آپ ٹرین میں سفر کرتے ہیں، بس میں سفر کرتے ہیں، آٹو رکشے میں، شیئرنگ رکشے میں بیٹھتے ہیں، بسا اوقات ایسا ماحول ہو جاتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایسا گندا شخص بیٹھ جاتا ہے قریب میں، بغل کی سیٹ پہ یا بازو کے اندر، کہ ہم اس کو برداشت نہیں کر پاتے، اس کی بدبو کو برداشت نہیں کر پاتے، اس کی بدصورتی کو دیکھ کر، اس کی گندگی کو دیکھ کر ہم کو بڑی کراہیت ہوتی ہے. لیکن ایک گھنٹے یا آدھے گھنٹے کا سفر جو ہمارے ساتھ مسلط ہو جاتا ہے، بڑی مشکل سے گزرتا ہے.
आप गौर कीजिए कि एक घंटा आधा घंटा या 10 मिनट ऑटो रिक्शा में आप बैठे हैं, आप किसी बस में सवार हैं और आपके बगल की सीट में कोई आदमी आके बसल्लत हो गया, बैठ गया, उसको आप भगा भी नहीं सकते क्योंकि आपकी गाड़ी नहीं है। ट्रेन में आपके बगल में आकर बाजू में सट करके कोई बैठ गया, उसका कपड़ा गंदा है, उसका चेहरा परागंदा है, कोई शक्ल सूरत की सफाई नहीं है, या वो कबीहुल वजह है और इसके साथ बदबूदार है, कपड़ा भी खराब है, उससे बदबू भी फूट रही है, तो कितनी मुश्किल पेश आती है। यही हमें गौर करना है, सोचना है कि 10-15 मिनट के लिए अगर कोई शख्स गंदा कपड़ा पहनकर, बदसूरत शख्स और बदबूदार लिबास में हमारे पास बैठता है, हम 10 मिनट के लिए उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते, झेल नहीं पाते, हम बीमार पड़ जाते हैं, हमारा ज़हन और दिमाग डिस्टर्ब हो जाता है। जरा गौर कीजिए कि हमारा जो अमल है, हमारी जो अमाल की खराबी है, उस खराबी की वजह से हमारे लिए अल्लाह ताला एक ऐसे शख्स को मुसल्लत कर देगा जिसका चेहरा जो है बदसूरत होगा, जो बहुत ही परागंदा और गंदा लिबास पहन करके आएगा, या जिससे बदबू फूट रही होगी। यहाँ तो सफर में आपके लिए 10 मिनट, 15 मिनट, एक आधे घंटे का मामला रहता है, लेकिन अगर हमने और आपने अपने आमाल की इस्लाह ना की तो पूरी की पूरी बरज़खी जिंदगी में वैसा ही शख्स हमारे पास मसल्लत रहेगा, हमको छोड़कर नहीं जा सकता, भगाएंगे तो भी भाग नहीं सकता, क्योंकि वो हमारा अमल होगा। आइए हम गौर करते हैं आगे क्या होगा। उसके पास एक बदतरीन, बदसूरत, बदतरीन लिबास पहने हुए बदबूदार शख्स आता है और आकर के कहता है तुम्हें मनहूस चीज की खुशखबरी हो, बुरी चीज की बशारत हो तुम्हारे लिए। ये वही दिन है जिसका तुमसे वादा किया गया था। उलमा तुम्हें दुनिया में बताया करते थे कि अपने आमाल की इस्लाह कर लो, अमल ही तुम्हारे साथ जाएगा, कोई रिश्तेदार नहीं जाएगा। किसी रिश्तेदार को खुश करने के लिए, राजी करने के लिए अपनी आखरत बर्बाद ना करो, अपनी उकबा तबाह ना करो, अपने आमाल को अकारत ना करो। लेकिन बात समझ में नहीं आ रही थी, तुमने कभी अमल की इस्लाह की कोशिश नहीं की, अमल को सुधारने की कोशिश नहीं की, रब को राजी करने की कोशिश नहीं की। सारे लोगों को खुश करते रह गए लेकिन रब को राजी ना किया, अपने अमल की दुरुस्तगी ना कर सके। यही वो दिन है जिसका तुमसे वादा किया गया था। ये बात सुनने के बाद वो काफिर या मुनाफिक शख्स पूछता है तुम कौन हो, यानी उस गलीर शख्स को, बदबूदार शख्स को देखकर वो मरने वाला या उसकी रूह जो है नफरत करती है और उससे वो पूछता है तुम कौन हो, तुम्हारा चेहरा ही बतला रहा है कि तुम कोई बुरी खबर लेकर आए हो। यानी वो आदमी कब्र में उस आदमी को भगाना चाहता, वो सोचता है कि हमसे अलग ये कोई चीज आ गई है, कोई दूसरा शख्स हमारी कब्र में आकर हमको परेशान कर रहा है। तुम्हारा चेहरा बतला रहा है कि तुम कोई बुरी खबर लेकर आए हो। वो कहता है मैं कोई और नहीं हूं, मैं तुमसे अलग नहीं हूं, मैं तुम्हारा बुरा अमल हूं, अना अमलुकल खबीस। तुम जो गंदे गंदे अमाल किया करते थे रात की तनहाई में, तारीकी में, अकेले में, जो कुछ तुम करते थे उसी को अल्लाह ताला ने ये जिस्म बना दिया और मुजस्सम शक्ल में, एक शक्ल सूरत वाले इंसान की शक्ल में हमको बना दिया, वही मैं तुम्हारा अमल हूँ जिसके बारे में उलमा बताया करते थे कि इंसान जब जनाजे को लेकर लोग कब्रस्तान की तरफ जाते हैं तो उसके पीछे उसके अहल वयाल भी रहते हैं, उसका अमाल भी रहता है, उसका अमल भी रहता है, कब्र से उसके अहल वयाल लौट आते हैं, माल अपनी जगह पे रह जाता है और उसके साथ उसका अमल जाता है कब्र में। तो जो अमल तुम दुनिया से करके आए हो वही अमल मैं हूं जो तुम्हारा बुरा अमल हूं, और इसीलिए मैं बुरी शक्ल सूरत हूं अल्लाह। ये बात जब वो उसका अमल बयान करते हुए कहता है मैं तुम्हारा बुरा अमल हूं, तुम्हारा ही अमल हूं, तुम्हारे ही हाथों की कमाई, जो कुछ तुमने किया था दुनिया में, आज मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूँ। काफिर और मुनाफिक शख्स घबरा जाता है और डर जाता है कि परवरदिगार कयामत ना कायम कीजिए, कयामत ना कायम कीजिए, कयामत अगर कायम हुई तो ये दुनिया का अमल हमारे साथ आया, ये अमल तो किसी भी लायक नहीं, ये जन्नत नहीं दिला सकता, ये कब्र के अजाब से बचा नहीं सकता, ये जहन्नम के अजाब से बचा नहीं सकता, ये पुल सरात पार करने की ताकत नहीं दे सकता, इतना खराब अमल है कि हमारा बेड़ा तो गर्क हो गया, कब्र के अंदर आगे मराहिल कितने मुश्किल हो जाएंगे। तो ये किताब की इबारत की मुख्तसर शरह ही थी कि अच्छा अमल होता है, नेक आदमी होता है उसका अमल अच्छा होता है, खूबसूरत लिबास में, अच्छे लिबास में आता है और उसको जन्नत की खुशखबरी सुनाता है, इसीलिए मरने के टाइम ही आदमी की रूह बड़ी आसानी के साथ निकलना चाहती है और जब वो निकल जाती है तो फिर कब्र के पास, कब्र तक पहुंचना चाहती है, समझ जाती है कि हमारा बेड़ा पार हो गया और उसके बाद कब्र में उसका अच्छा अमल आता है।
अगर अच्छा आदमी है तो अच्छा अमल आता है, इससे पहले उसका जिक्र हो चुका है। अब हम इसकी शरह करते हैं। इसकी शरह इस अंदाज में हमें करनी है कि हम अमल की अहमियत को समझ सकें कि हमारा अमल अगर अच्छा है तो हमको कितना अच्छा रिजल्ट मिलेगा, अगर हमारा अमल अगर बुरा है तो कितने भी आरामदेह कब्र हमारे लिए बना दी जाए, कितना खुशबूदार कफन हमको पहना दिया जाए और कितने ज्यादा अच्छी सरजमीन पर हमको दफन कर दिया जाए, लेकिन हमारा अमल अगर खराब है तो हमारे आखिरत या हमारी बरज़ख हमारे लिए सुकून का जरिया नहीं बन सकती है। अमल के बारे में सूरह रूम की बड़ी खूबसूरत आयत है, सूरह रूम आयत नंबर 44 है, हवाला लिख लीजिए, सूरह रूम की आयत नंबर 44। एक अमल करते हुए कितनी खुशी होगी अगर हम इस आयत के मफहूम को और इस आयत के अंदाज को समझ जाएंगे कि इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने अमल सालेह के अंजाम को कितने खूबसूरत अंदाज में बयान किया है। क्या फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, फरमाया मन कफर फअलैहि कुफ्रुहु, जिसने कुफ्र किया तो उसका वबाल उसी पर आएगा, वमन अमिल सालिहन फलिअन्फुसिहिम यमहदून, और जिसने नेक अमल किया तो उसका नेक अमल गोया कि वो अपने लिए, नेक अमल अगर कोई शख्स करता है तो गोया कि वो अपने लिए बिस्तर बिछा रहा है। तो मन अमिल सालिहन फलिअन्फुसिहिम यमहदून, अगर कोई शख्स नमाज पढ़ता है, कोई शख्स कुरान की तिलावत करता है, कोई शख्स दरूद व सलाम पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजता है तो गोया अपनी आखरत के लिए बेहतरीन बिस्तर बिछा रहा है। ये दुनिया अमल की जगह है और आखरत आराम की जगह है। कितना अच्छा अंदाज अल्लाह ने अपनाया, मन अमिल सालिहन फलिअन्फुसिहिम यमहदून, और जो कोई नेक अमल करता ईमान के साथ दुनिया के अंदर तो गोया कि वो अपने लिए आखिरत में बिस्तर बिछा रहे हैं, बेहतरीन बिस्तर बिछा रहे जिस पर वो मरने के बाद आराम करेंगे कब्र के अंदर। अल्लाह अकबर, यम हदून मह ये बिस्तर को कहा जाता है। तो जो कुफ्र करेगा उसका उबाल उस पर आएगा, जो नेक अमल करेगा सो अपने लिए सामान तैयार कर रहा है, अपने लिए बिस्तर बिछा रहा है। इस आयत के टुकड़े पर आप गौर करेंगे इंशाल्लाह तो आपको, जब भी आप नेक अमल करेंगे तो आपके जहन में ये खुशखबरी आएगी कि आप अपने लिए आखिरत में बिस्तर बिछा रहे हैं, आखिरत की सुकून का इंतजाम कर रहे हैं, आखिरत में आराम का इंतजाम कर रहे हैं। दूसरी आयत करीमा है अमल से मुतालिक, ये उसी इबारत की शरह है, يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد। जिस दिन हर नफ्स अपनी की हुई नेकियों को और अपनी की हुई बुराइयों को मौजूद पालेगा और आरजू करेगा कि काश उसके और बुराइयों के दरमियान बहुत दूरी होती, यही मंजर देखने के बाद बदतरीन कपड़ा, बदबूदार लिबास और बदबू उसके बदन से फूट रही होगी, इस अमल को देखने के बाद इंसान कहेगा काश दूर हो जाए, दूर हो जाए, दूरी हो हमारे दरमियान। तवद्दु लौ अन्न बैनहा वबैनहु अमदं बईदा, वो चाहेगा, आरजू करेगा कि काश उसके और उसके अमल के दरमियान दूरी हो जाए, क्योंकि ये बहुत बदतरीन चीज है, बहुत बुरे लिबास में, बहुत बदशकल है, बदबूदार है। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बड़ा ही मेहरबान है, अपनी जात से डरा रहा है, अल्लाह ताला तुम्हें अपनी जात से डरा रहा है और अल्लाह ताला अपने बंदों पर बड़ा ही मेहरबान है, सूरह आल इमरान आयत नंबर 3। इसी तरह अमल की अहमियत से मुतालिक सूरह ज़िलज़ाल में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, जो शख्स एक जर्रा नेकी दुनिया में किया होगा तो शख्स एक जर्रा बराबर नेकी करेगा, उसे भी दुनिया के अंदर जो किया होगा देख लेगा आखिरत में, और जो शख्स एक जर्रा बराबर बुराई करेगा उसे भी देख लेगा। और उसके बाद एक अहम रवायत है जिसका मैंने अभी तस्करा किया था, सही बुखारी हदीस नंबर 6514, अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यत्बउल मय्यित सलासतुन फयरजउ इस्नानि वयबका वाहिदुन, मय्यित के साथ तीन चीजें चलती हैं,
तो वापस आ जाती हैं, सिर्फ एक उसके साथ रह जाता है, उसके साथ उसका घर होता है, उसका माल होता है और उसका अमल होता है, उसके घर वाले और माल, ये तो दोनों वापस आ जाते हैं, घर अपनी जगह पे, माल अपनी जगह पे। घर वाले अगर बहुत ज्यादा साथ देते हैं तो कब्रस्तान तक चले जाते हैं, वहां दफन कर देते हैं उसको, और उसका अमल चाहे अच्छा हो या बुरा वही साथ जाता है, और उसका मंजर आपने देख लिया कि आदमी कब्र में जब अपने अमल से मुलाकात करेगा, अगर अच्छा अमल होगा तो खुश हो जाएगा, और अगर बुरा अमल होगा तो वहीं से उसकी हालत खराब हो जाएगी और परेशान हो जाएगा, और काश काश कह के कहे वो रोएगा, काश काश मैंने दुनिया में गुनाह ना किया होता, काश मैंने दुनिया में अच्छे अमल किए होते। अब सवाल आपकी तरफ आइए, आज के दर्स में जो पहला सवाल है वो ये है कि बुरा अमल काफिर हो, नाफरमान या मुनाफिक की कब्र में दाखिल होता है तो क्या काफिर हो नाफरमान शख्स अपने अमल को फौरन पहचान लेता है कि नहीं पहचान पाता? पहला सवाल है कि बुरा अमल काफिर हो नाफरमान और मुनाफिक की कब्र में दाखिल होता है तो क्या काफिर हो नाफरमान शख्स अपने अमल को फौरन पहचान लेता है कि नहीं पहचान पाता? तो इस सवाल के जवाब में अर्ज ये है कि बुरा अमल काफिर होना फरमान और मुनाफिक की खबर में जब दाखिल होता है तो पहचान नहीं पाता, बल्कि देखकर नफरत करता है और पूछता है तू कौन है, जब बुरा अमल खुद ही बता देता है कि मैं तुम्हारा बुरा अमल हूं, मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा, तुमने जो किया वही मैं हूं, मुझसे नफरत क्यों कर रहे हो, आन अमलुक अल-खबीस, तब उसको पता चल जाता है। दूसरा सवाल आज के दर्स का ये है कि बुरा अमल काफिर होना फरमान कि कब्र में या काफिर और मुनाफिक की कब्र में किस शक्ल में दाखिल होता है? तो इस सवाल के जवाब में अर्ज यह है कि पूरा अमल काफिर वो नाफरमान या मुनाफिक की कब्र में जो दाखिल होता है वो तीन बुरी हयात में दाखिल होता है। नंबर एक, वो अमल बदसूरत इंसान की शक्ल में होता है, वो इंसान खराब और गंदा कपड़ा पहने हुए होता है और उस इंसान के जिस्म और कपड़े से बड़ी खतरनाक बदबू फूटती है। यह है बुरे अमल का अंजाम, यह है बुरे अमल का अंजाम कि बुरा अमल जब किसी मुनाफिक या काफिर की कब्र में दाखिल होता है तो वो बदसूरत भी होता है, बदशकल भी होता है, उसका कपड़ा भी खराब होता है, बदबूदार और गंदा होता है, जिसके जिस्म से और कपड़े से दोनों से बदबू निकलती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अमाल की सलाह फरमाए, हमारे अमाल को दुरुस्त कर दे। तीसरा सवाल यह है कि बुरा अमल काफिर वो नाफरमान शख्स को कैसी खबर सुनाता है? बुरा अमल काफिर वो नाफरमान शख्स को बुरी खबर सुनाता है, वो कहता है मैं तेरा बुरा अमल हूं, अब तेरे लिए कोई अच्छी बात नहीं बता सकता, तेरे लिए कोई अच्छी खबर नहीं ला सकता, जो खबर तुझे मिलना था मुझे देखकर तुझे वो खबर मिल गई, मैं अगर अच्छा होता तो तुझे अच्छी खबरें मिलती, मैं ही बुरा हूं क्योंकि तूने बुरा ही किया था तो तेरा बुरा ही होगा, सत्यानाश होगा तेरा, कोई अच्छी खबर तुझे नहीं मिलने वाली क्योंकि दुनिया तूने अच्छा काम ही किया, अच्छा काम किया ही नहीं था, और आज दुनिया में लोग जवानी के जोश में नशे में मदहोश रहते हैं, कहते हैं बुढ़ापा आएगा 50 के बाद पहुंच जाएंगे तब अमल करेंगे, नेक अमल करके तौबा करके नेक बन जाएंगे, और कितने 40 से पहले दुनिया से चले जाते। चौथा सवाल, काफिर और नाफरमान शख्स अपने बुरे अमल को पहचानने के बाद उससे क्या कहता है? इसका जवाब भी गुजर चुका है। काफिर नाफरमान शख्स बुरे अमल को देखने के बाद क्या कहता है? कहता है तेरा चेहरा बतला रहा है कि तू बुरी खबर लेकर आया है। जो आदमी या जो मरने वाला अपने अमल के बारे में कहता है तेरा चेहरा बतला रहा है, उसको खुद ये सोचना चाहिए कि ये चेहरा जो मैंने बनाया है, ये जो चेहरा तो इसका बुरा बुरी शक्ल इसकी नजर आती है मेरे सामने, इसकी बुरी शक्ल ये मेरे ही करतूत का नतीजा, मैंने अच्छा किया होता तो अच्छी शक्ल में होता, क्योंकि बुरा अमल किया था इसलिए बुरी शक्ल में मौजूद है। तो कहता तेरा चेहरा ही बता रहा है कि तू अच्छी खबर हमको नहीं देगा, तेरे चेहरे से पता चल रहा है, जैसे कोई आदमी हो बदसूरत हो बदशकल हो और कोई गलत खबर सुनाए तो इंसान ऐसे बोलता है अरे तेरा चेहरा ही बता रहा था तू अच्छी खबर लेकर नहीं आया, शक्ल सूरत भी तेरी ऐसी है कि देखने के काबिल नहीं है। पांचवा सवाल, काफिर और नाफरमान या मुनाफिक शख्स कब्र में अपने बुरे अमल को नापसंदीदा शक्ल सूरत में देखने और उससे गुफ्तगू करने के बाद अल्लाह से फरियाद क्या करता है? जब आदमी बुरे अमल को बदसूरत शक्ल में देख लेता है, बस बदशकल इंसान की शक्ल में, तो अल्लाह ताला से कहता है अल्लाह कयामत कायम ना कीजिए, अल्लाह कयामत कायम ना कीजिए, कि कयामत जो है अच्छे अमाल वालों के लिए बेहतर है, कयामत में अंजाम अच्छा किसका होगा? जिसका अमल अच्छा होगा।
जिसका अमल अच्छा नहीं है तो गोया उसका अंजाम भी अच्छा नहीं होगा, इसलिए अपने बुरे अमल को बदसूरत इंसान की शक्ल में देखकर काफिर और मुनाफिक शख्स अल्लाह से कहता है अल्लाह कयामत कायम ना कीजिए। लेकिन उसके कहने से थोड़ी कयामत रुकने वाली, हमारे कहने से थोड़ी कयामत रुकने वाली, ये हमारे कहने से थोड़ी मौत रुकने वाली। जब मौत का टाइम है वो आ जाएगी, हमारे तमाम की तमाम जिंदगी के तमाम जो है मनसूबे और प्लानिंग धरे के धरे रह जाते हैं, इंसान दुनिया से चला जाता है। तो ये बुरे अमल से मुतालिक ये बात आई, इससे पहले अच्छे अमल से का तस्करा शायद हुआ होगा लेकिन हो सकता आ गया है। बहरहाल इसका अपोजिट है, अगर आदमी का अमल अच्छा होता है तो सूरत इंसान की शक्ल में आता है, उस खुशबूदार होता है, उसका कपड़ा भी अच्छा हो, चेहरा भी अच्छा होता है, और कहता मैं तेरे लिए अच्छी खबर लेकर आया हूँ। तो आदमी पूछता तो कौन है, तो कहता मेरा अमल सवालिह, मैं तेरा नेक अमल हूँ। अल्लाह हम सबके अमाल की इस्लाह फरमा। उसके बाद किताब देखिए अगली इबारत क्या है किताब के अंदर, और इसका जो है रोमन बन चुका है, चूंकि मेरे पास अभी प्रिंट आउट वगैरह नहीं मिला इसलिए मैं देख नहीं सका, किसी भी बहन ने तैयार किया अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उसको जज़ाए खैर दे। तो अगली इबारत है किताब की, अन अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال العبد اذا وضع في قبره وتولى وذهب اصحابه حتى انه لا يسمع قرأ نعالهم اتاه ملكان فقعداه فيقولان له ما كنت تقول في هذا الرجل محمد صلى الله عليه وسلم فيقول اشهد انه عبد الله ورسوله فيقال انظر الى مقعدك من النار ابدا لك الله به مقعدا من الجنه فقال النبي صلى الله عليه وسلم فيراهما جميعا। انس بن مالك رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے، یہ کتاب کی عبارت ہے اسے غور کیجیے گا۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میت کو قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے اور اس کے اعزاء اور اقربا، اس کے رشتہ دار، اس کے دوست اور احباب اسے دفن کر کے واپس ہونے لگتے ہیں، تب وہ تنہائی محسوس کرنے لگتا ہے، ارے سب چلے گئے چھوڑ، سب ابھی ساتھ میں رہتے تھے لیکن اب آج کا دن ایسا دن ہے کہ یہ لوگ جنازہ پڑھ چکے اور مجھے قبر میں دفن کر چکے، واپس جا رہے، کوئی جلدی واپس نہیں آئے گا، ये हमारा साथ छोड़कर ऐसे भूल जाएंगे, ऐसे भूल जाएंगे गोया मैं इसके साथ इन लोगों के साथ कभी रहा ही नहीं। यहाँ तक कि बेटे और रिश्तेदार भी कब्र पे जल्दी जा करके अपने रिश्तेदार को याद करके कब्रस्तान दुआ नहीं करते। तो उसके हिस्सा और करवा जब दफन करके वापस होने लगते हैं तो मरने वाला फिर तन्हाई महसूस करके घबराने लगता है, अगर उसका अच्छा अमल नहीं है तो तन्हाई महसूस करने लगता है और सोचता है अब ये छोड़कर जा रहे, अब ये छोड़कर के जा रहे हैं, उनके जूतों की आवाज, चप्पल की आवाज सुनता है और समझ जाता है कि अब ये सब चले जा रहे हैं, छोड़कर जा रहे हैं, अब दोबारा ये हमारे पास नहीं आने वाले, कब्र नहीं खोदने वाले, हमारे चेहरे को देखने वाले नहीं, मैं मिट्टी में मिल जाऊंगा, अपने आमाल के हिसाब से हम नतीजा पाएंगे। और जैसे ही वो लोग यहां से निकल जाते हैं कब्रस्तान, अल्लाह ही बेहतर जानता है कि कितनी दूरी पर पहुंचने के बाद दोबारा जो है उसके पास मुनकर नकीर आते हैं। बहरहाल इतना तो है कि जैसे वो उनके जूतों की आवाज सुनता है और सुनते सुनते वो जूतों की आवाज और चप्पल की आवाज भी खत्म हो जाती है और वो मरने वाला समझ जाता है कि अब सारे के सारे कब्रस्तान से निकल गए या हमारी कब्र से इतनी दूर पहुंच गए कि अब उनके चप्पल की जूते की आवाज भी हमको सुनाई नहीं दे रही है। इतने में उसके पास दो फरिश्ते आते, उन फरिश्तों का भी तस्करा होगा, उनको मुनकर नकीर कहा जाता है। वो दो फरिश्ते आते हैं और उसे उठा करके बिठाते हैं, मरने वाले उठाकर बिठाते हैं और उससे सवाल करते हैं, वो सवाल तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या, तुम्हारे नबी कौन है। सही बुखारी में थोड़ा मुख्तसर है, वो पूछते हैं उस आदमी के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है जो तुम्हारे दरमियान रसूल बना करके भेजा गया था। अगर वो मोमिन बंदा है तो जवाब देता है मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे उसके रसूल हैं, अपना जहन्नम का ठिकाना देख लो। फरिश्ते कहते हैं अपना जहन्नम का ठिकाना देख लो, अल्लाह ने उसके बदले तुम्हें जन्नत का ठिकाना अता किया। अल्लाह अकबर ने कहा ना कि अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। बहुत सारे उलमा ने, कुछ लोगों ने इख्तलाफ किया कि यह शेर सही नहीं, लेकिन माने पर अगर गौर किया जाए तो उसमें कोई खराबी नहीं, अमल पर उभारा गया है इसमें, अमल पर किसी को पता नहीं चलता, मालूम नहीं कि वो जन्नती है या जहन्नमी है। अपने अमल के हिसाब से आदमी को कोशिश करनी चाहिए, अपने अमल को दुरुस्त करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर अच्छा अमल करोगे तो अल्लाह ने वादा कि अच्छे अमल पर और ईमान पर हम जन्नत देंगे, बुरा अमल करोगे तो उसका अंजाम जहन्नम होगा। तो अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, इस हदीस पर गौर कीजिए।
कि उस आदमी को जहन्नम का भी ठिकाना दिखाया जाता है और उसके बाद जन्नत का ठिकाना दिखाया जाता है। अल्लाह ने तुम्हारे लिए दो ठिकाने बनाए थे लेकिन अल्लाह ने तुमको जहन्नम के बजाय जन्नत के रास्ते पर चलाया और तुम जन्नती हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स कब्र के अंदर अपने जन्नत और जहन्नम दोनों को देख लेगा और उसके दिल में शुक्रगुजारी का जज्बा पैदा होगा जब वो जन्नत के बारे में सुनेगा कि अल्लाह ने हमको जहन्नम से बचा लिया और जन्नत मेरा ठिकाना हो गया, तो खुश हो जाएगा। तो ये किताब की इबारत थी, इससे मुतालिक भी कुछ सवालात हैं। पहला सवाल है, क्या जब लोग मैयत को कब्र में दफन करके वापस लौटते हैं तो मैयत उनके कब्र से वापसी पर उनके जूते की आवाज सुनता है या सुनती है? तो मैयत के बारे में ये सवाल है। तो इस सवाल का जवाब आपको मालूम है कि हाँ, जब आदमी लोग जब किसी आदमी को या किसी मैयत को लोग दफन करके और वापस लौटने लगते हैं तो वो मरने वाले की आवाज को सुनता है। सवाल दूसरा सवाल ये है कि क्या मुर्दे या मरने वाले लोग जो कब्र में दफन कर दिए जाते हैं, ये अज खुद जिंदा इंसानों की आवाज सुनते हैं मुर्दे? या कुछ लोग कहते हैं कि जिस तरह मरने वाला कब्रस्तान से वापस होने वाले की आवाज सुनता है, जिंदे की आवाज वाले की आवाज जूते की आवाज सुनता है, इसी तरह वो कब्रस्तान में बोलने वाले जिंदा इंसानों की हर बात सुनता है। तो सवाल समझिए कि कुछ लोग इसी हदीस को बुनियाद बनाकर ये कहते हैं, इसी हदीस को बुनियाद बनाकर बुखारी की रवायत को कहते हैं कि देखो मुर्दे सुनते हैं, और हम पीर बाबा से हम दुआ मांगते हैं, ख्वाजा साहब से हम दुआ मांगते हैं, अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से जब हम दुआ मांगते हैं, ये किसी की कब्र के पास जाकर हम जब फरियाद करते हैं तो वो मरने वाला हमारी फरियाद को सुन लेता है। लेकिन ये सरासर बातिल अकीदा है। जो मरने वाला या जो मुर्दा कब्र में जिंदा लोगों के जूतों की आवाज को जो सुनता है ना, वो अपने इख्तियार से नहीं सुनता है, वो अपनी आजादी से नहीं सुनता, बल्कि अल्लाह ताला उसको अपना जो है उतनी ताकत देता है कि वो वापस होने वालों की जूतों की आवाज को सुने ताकि उसको महसूस हो कि अब मैं अकेला रह गया, अब मेरे साथ कोई नहीं रह गया, अब सब दोस्त छोड़कर जा रहे हैं। तो ये अल्लाह के सुनाने से उतनी ही बात सुनता है, यानी जो जूतों की आवाज है उतनी ही सुनता है हदीस के अंदर, और सारी चीजें नहीं सुनता। जितना अल्लाह ने बताया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, उतना ही हमें को मानना चाहिए। वो सारी चीजों को नहीं सुनता है। जब हम उसको बुलाएंगे, बात करेंगे, जो भी चीज हम मरने वाले से कहेंगे, वो सारी बातों को हमारी सुनने की ताकत नहीं रखता। जितना अल्लाह ताला सुनाता है सिर्फ उतना ही सुनता है। इसलिए अकीदा बातिल हो गया कि जब भी हम पीर साहब को या साहिब कब्र को बुलाते हैं तो हमारी आवाज को सुनता नहीं, हमारे सुनाने से नहीं सुनता वो। अल्लाह जितना सुनाता है उतना ही वो सुन सकते हैं। सूरह फातिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, जिंदा और मुर्दा बराबर नहीं हो सकते। अल्लाह ताला जिसको चाहे सुना देता है, आप उन कब्र वालों को नहीं सुना सकते। ये अल्लाह ने बाकायदा वजाहत के साथ बयान कर दिया कि जो लोग दुनिया में जिंदा है वो कब्र वालों को अपने मर्जी से नहीं सुना सकते। अल्लाह जितना सुनाता है उतना ही वो सुनते हैं। तो अल्लाह ताला जूतों की आवाज सुना रहा है तो अल्लाह ताला सुनाता है, तब सुनते हैं। जितना सुनाता है अल्लाह रब्बुल आलमीन, मुर्दे उतना ही सुनने की ताकत रखते हैं। हमारी हर बात को या हमारी हर दुआ को वो नहीं सुनता, अल्लाह ताला सुनाता है जितना उतना ही सुनता है। तो ये जूतों की आवाज सुनाने के बाद हदीस में साबित है, इसलिए हम मान लेते हैं कि वो जूतों की आवाज को सुनता है, अल्लाह ताला सुनता है। लेकिन हमारी हर दुआ को, हमारी हर पुकार को मरने वाला सुनता है, इसको हम नहीं मान सकते, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया आप जो लोग कब्रों में है उनको सुना नहीं सकते। तो इस हदीस से इस्तदलाल जो लोग करते हैं कि मुर्दे हर आवाज को, हमारी हर आवाज को सुनते हैं, हमारी हर पुकार को सुनते हैं मुर्दे कब्र में, वो अकीदा बातिल है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अल्लाह ताला जिसको जितना चाहता है सुना देता है जिस कब्र वाले को, आप कब्र वालों को अपनी मर्जी से नहीं सुना सकते। उसके बाद आगे वाली इबारत है, قال قتادة وذكر لنا انه يفصع له في قبره 70 زرعا ويملأ عليه خضرا الى يوم يبعثون ثم رجع الى حديث انس। किताब की इबारत देखिए, किताब में लिखा हुआ है, हजरत कतादा रहमतुल्लाह कहते हैं हमें बताया गया कि मरने वाला जब सवालों के जवाब में कामयाब हो जाता है तो उसकी कब्र 70 हाथ कुशादा कर दी जाती है। 70 हाथ की जो रवायत मिल गई मुझे वो सही मुस्लिम की रवायत है, और कयामत तक के लिए उसे सरसब्जी और शादाबी से भर दिया जाता है, यानी उस कब्र को सरसब्जी और शादाबी से भर दिया जाता है। इतना कहने के बाद कतादा रहमतुल्लाह ने फिर अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस बयान की कि लेकिन काफिर और मुनाफिक से जब सवाल किया जाएगा तुम्हारा उस आदमी के बारे में क्या ख्याल है, तो क्या जवाब देगा? तो जवाब देगा मुझे नहीं मालूम,
मुझे नहीं मालूम, मैं तो वही कहता था जो लोग कहते थे। उसके बाद कहा जाएगा, ना तुम्हें मालूम है ना तुमने कलाम पाक की तिलावत की, ला दरीता वाला तलीता, ना तुमने मालूम करने की कोशिश की ना कुरान को पढ़ा। अगर कुरान को पढ़ा होता तो तुमको मालूम हो जाता कि अल्लाह कौन है, रसूल कौन है, दीन कौन है। फिर उस पर लोहे के हथौड़े से ऐसी जर्ब लगाई जाती है, ऐसी जर्ब लगाई जाती है जिससे वो इतनी जोर से चीखेगा कि जिन इंसान के अलावा उसके आसपास की तमाम मखलूकात उनकी आवाज को सुनेंगी। तो ये भी किताब की इबारत है, और ये कब्र के अंदर जो सवाल और जवाब होते हैं उससे मुताल्लिक है कि नेक आदमी जब कब्र के अंदर सवालों का जवाब दे लेता है तो उसकी कब्र को हरियाली से भर दिया जाता है, उसकी कब्र में जन्नत की खिड़की खोल दी जाती है, उसकी कब्र में उसको जन्नत का लिबास पहना दिया जाता है। और जब आदमी कब्र के सवालों के जवाब में नाकाम हो जाता है तो चाहे वो मुनाफिक हो, चाहे वो फासिक हो, चाहे वो काफिर हो, फिर उसके कब्र को जो है तंग कर दिया जाता है, इसकी कब्र में अजाब का सिलसिला शुरू हो जाता है और उसको लोहे के हथौड़े से मारा जाता है कि इतनी तेज वो चिल्लाता है, रोता और चीखता है कि इंसान उस आवाज को नहीं सुन सकता और जिन्नात नहीं सुन सकते। उसके बाद की तमाम मखलूकात उस आवाज को सुनते हैं और जानवर बहुत सारे भिड़कने लगते हैं। यहाँ भी कुछ सवाल हैं इस इबारा से मुतालिक। पहला सवाल है, कब्र में सवालों के जवाब में नाकाम होने वालों की दुनिया में क्या पहचान है? उनकी पहचान यह है कि वो दुनिया में ना कुरान पढ़ते हैं, ना हदीस पढ़ते हैं, और ना उलमा से कुरान हदीस के हवाले से कुछ बात मालूम करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि काफिर और मुनाफिक से जब सवाल किया जाएगा उस आदमी के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है, तो जवाब में क्या कहता है? जवाब में कहता है मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम, तुम्हारे सवाल का जवाब मुझे नहीं पता है, मैं तो वही कहता था जो लोग कहते थे, देखी देखा दीन पर अमल करते थे, दीन के मुतालिक कोई बात तहकीक से मालूम नहीं करते थे, मुझे नहीं मालूम, मैं तो वही कहता था जो लोग कहते थे, या ज्यादा लोग जिसको कहते थे मैं उसी को मान लेता था, कुरान और हदीस से मतलब नहीं था हमको। उसके बाद कहा जाएगा ना तुम्हें मालूम है ना तुमने कलाम पाक की तिलावत की। तो ये है उसका जवाब कि दुनिया में जो लोग सुनी सुनाई बातों पर अमल करते हैं, दीन की तहकीक नहीं, दीन के बारे में तहकीक नहीं करते, कुरान हदीस का इल्म हासिल नहीं करते, कुरान का तर्जमा उसका मफहूम समझने की कोशिश नहीं करते, वही लोग कब्र में कहेंगे हमें कुछ नहीं मालूम कि वो रसूल कौन है, पैगंबर कौन है, हम तो वही कहते थे जो लोग कहा करते थे, लेकिन उनको पता भी नहीं होगा कि लोग क्या कहते थे और वो क्या कहा करते थे। तो कब्र में सवालों के जवाब में नाकाम होने वालों की दुनिया में पहचान क्या होती है? उनकी पहचान यह है कि वो कुरान और हदीस से मोहब्बत नहीं करते, कुरान हदीस को समझने की कोशिश नहीं करते, वो वही चीज करते हैं जो ज्यादा लोग करते हैं, और देखा देखी इस्लाम जो उनको नजर आता है देखने में, ज्यादा मुसलमान जो लोग करते हैं वही वो लोग करना शुरू कर देते, क्योंकि वो जवाब में यही कहेगा मैं वही कहता था जो लोग कहा करते। दूसरा सवाल है, ला दरीता वला तलीता, ना तूने मालूम किया और ना तूने तिलावत किया। तो यहाँ दोनों का तकरीबन एक ही मफहूम है कि तूने कुरान पढ़कर और समझकर इल्म हासिल नहीं किया। अगर कुरान तूने पढ़ा होता, समझा होता, तो आज तुमको सवालों का जवाब मालूम होता कि तुम्हारा रब अल्लाह है, तुम्हारा दीन इस्लाम है, तुम्हारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, क्योंकि कुरान में इन चीजों को रिपीट करके बहुत तफसील के साथ बयान किया गया, इन दीन इंदल्लाह इस्लाम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, तुम्हारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारा दीन इस्लाम है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इस तरह तो बेशुमार आयतें कुरान के अंदर मौजूद है कि रब अल्लाह है, रोजी रसान अल्लाह है, रज्जाक अल्लाह है, हिदायत देने वाला अल्लाह है, औलाद अता करने वाला अल्लाह है, बीमारियों से शिफा देने वाला अल्लाह, ये सारी की सारी चीजें कुरान के अंदर मौजूद है। जबकि आज के दौर में भी कुछ ऐसे मुसलमान हैं जो लोग मुसलमानों को से ये कहते हैं कि तुम कुरान अगर पढ़ोगे तो गुमराह हो जाओगे, कुरान का तर्जमा उनको पढ़ने से तफसीर पढ़ने से मना करते हैं, कुरान को समझने से मना करते हैं। ये उलमाए सू हैं जो इनको कुरान की तालीम से इसलिए रोक रहे हैं ताकि हमारे पीछे चलते रहें, हमारी जो है जो गैर शरी और बेबुनियाद बातों पर अमल करते रहें, और हमारा जो है दुनिया में नाम रोशन होता रहे, हमारा सपोर्ट होता रहे, हमारी मदद करते रहेंगे, इस तरह से हमारा सपोर्ट करेंगे। अगर ये लोग कुरान को समझ जाएंगे और कुरान के तालीमात को समझ जाएंगे तो फिर हिदायत इनको मिल जाएगी, फिर हमारी गुमराही वाली बातों पर अमल नहीं करेंगे। तो ये बहुत सारे उलमाए सू हैं जो इस तरह की बात करते हैं कि कुरान एक मुसलमान के समझने की बस की बात नहीं है, बहुत बड़े बड़े उलमा ये कुरान को समझ सकते हैं। जबकि अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया सूरह कमर में, बार बार अल्लाह ताला ने इस हकीकत को बयान किया है, वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, बेशक हमने कुरान मजीद को नसीहत के लिए आसान किया है तो कोई है नसीहत हासिल करने वाला?
तो ला दलित वाला दलित का मफहूम यह है कि तूने इन सवालों का जवाब मालूम करने की कोशिश नहीं की और ना कुरान मजीद की तिलावत की ना उसको समझा। तीसरा सवाल मस्कुरा इबारा से जो साबित होता है या बनता है वो ये है कि जब फरिश्ते कब्र में बंदे मोमिन से पूछते हैं कि तुमने दुनिया में कब्र में इन सवालों का जवाब कैसे मालूम किया, तो बंदे मोमिन क्या जवाब है, क़रातु किताब अल्लाह व आमनतु बिह, हमने अल्लाह की किताब को पढ़ा उस पर ईमान लाए। आज बहुत सारे लोग कहते हैं अरे उलमा की बात मान लो, आंख बंद करके उलमा अपने उलमा की बात मान लो, किसी और मसलक के उलमा को मत सुनो, उनकी बातें मत सुनो ना गुमराह हो जाओगे। ये गुमराह फिरकों के उलमा हैं जो अपने पब्लिक को और अपने जो है सामाइन को रोकते हैं और कहते हैं सिर्फ मेरी सुनो, सिर्फ मेरी सुनो, सिर्फ मेरी सुनो, किसी और की मत सुनो और ना गुमराह हो जाओगे, तुम जो है अहले हदीस बन जाओगे, वहाबी बन जाओगे और बदअकीदा हो जाओगे और ऐसे हो जाओगे वैसे हो जाओगे। तो ये उन लोगों का तरीका जो गुमराही की दावत दे रहे होते हैं, और जो हक के दावेदार हैं, हक के आलम बरदार हैं, जो सच्चाई की दावत लोगों को देते हैं वो पूरे बसीरत के साथ देते हैं, दीन को समझाते हैं और समझाने के बाद बताते हैं मेरी बात भी सुनो औरों की बात सुनो और फैसला करो, कुरान की बात हदीस की बात हम पेश कर रहे हैं, आपको सही बात बतला रहे हैं, मेरी बात सुन करके समझ करके उसके बाद औरों की भी सुन करके तुम अंदाजा लगा लो कि किसकी बात सही है। इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, हमने इंसान को दो रास्ते दिखा दिए। तो जो आदमी हिदायत की तरफ बुलाने वाला होता है, सच्चाई की तरफ बुलाने वाला होता है, वो अपनी दावत के अंदर बड़ा मजबूत होता है, उसको यकीन होता है कि मैंने अपने साथी को या अपने भाई को जो दीन सिखाया है उस दीन के अंदर यकीनन नजात है और वो दीन समझेगा अमल करेगा। और उसके अलावा अगर दूसरा दीन वो सीखेगा या दूसरा दीन समझेगा तो उसको मालूम पड़ जाएगा कि हमारे बताने में और उसके बताने में क्या फर्क। तो उलमाए सू ये हमेशा सिर्फ यही कहेंगे कि सिर्फ मेरी बात मानो, कुरान भी मत पढ़ो, हदीस भी मत पढ़ो, जो है किसी और आलिम से मत पूछो, जो मैं बोलता हूँ सब वही आंख बंद करके मान लो, तो यही जो है नजात का रास्ता। और ऐसे लोग गुमराह हो जाते हैं। बंदे मोमिन क्या होता है, बंदे मोमिन लोगों की बात भी सुनता है, कुरान की तालीम भी हासिल करता है और वो मिलाता है कि कुरान में क्या लिखा है, उलमा क्या बोलते हैं, कुरान हदीस की तालीम क्या है और बहुत सारे उलमा उसको किस तरह से घुमा रहे हैं। तो इस तरह से बंदे मोमिन खबर में जब जवाब सवाल के जवाब में कामयाब हो जाता है तो करा तो किताब अल्लाह ही वहां तो भी हमने किताब अल्लाह की किताब पढ़ी और उस पर ईमान लाया, उसकी तस्दीक की। तो कुरान पढ़ करके इन सवालों का जवाब मालूम करने की कोशिश करो। कुरान पढ़ना और समझना यह हर मुसलमान के लिए जरूरी है, जहां तक हो सके जितना समझ सके समझना चाहिए, क्योंकि कुरान और हदीस को मुकम्मल तौर से छोड़कर आंख बंद करके किसी एक आलिम के पीछे चलना यह सरासर गुमराही है। चौथा सवाल यह है कि अजाब कब्र की आवाज इंसानों और जिनों को सुनाई क्यों नहीं देती। अजाब कब्र जैसे कि बहुत सारे लोग कब्र में मारे जाते हैं, उनकी पिटाई होती है, उनको कब्र में अजाब होता है, तो वो लोग चीखते हैं और चिल्लाते हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको इंसान और जिन्नात नहीं सुन सकते। तो आखिर ऐसा कौन सा रीजन है, ऐसा कौन सा सबब है कि हम जब कब्र में किसी को दफन करते हैं और अपने अमाल की सजा में वो जो अजाब पाता है तो वो आवाज रोने वाले की चिल्लाने वाले की हम सुन नहीं पाते, हम उसकी आवाज को नहीं सुन पाते, इसका सबब क्या है। इसके जवाब मैंने लिख दिया है सही मुस्लिम के हवाले से। सही मुस्लिम की 2868 नंबर की रवायत है, अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौला अल्ला तदाफनू लदअउतुल्लाह अन युस्मिअकुम मिन अज़ाबिल क़ब्र, कि अगर तुम दफन करना ना छोड़ दो अपने मुर्दों को तो कब्र के अजाब के डर से, तो मैं दुआ करूँ कि अल्लाह ताला तुमको कब्र का अजाब सुना दे। यानी अगर इंसान और जिन्नात ये कब्र के अजाब को देख लें या कब्र में जो मरने वाले को अजाब होता है उसके रोने की चीखने की लाने की आवाज को सुन ले तो फिर ये अपने मुर्दों को छोड़कर भाग जाएंगे और अपने मुर्दों से डरेंगे, खौफ खाएंगे, उनको नहलाएंगे नहीं, उनको कफन नहीं पहना पाएंगे और जिस घर में मईत होगी उस घर को छोड़कर लोग भाग जाएंगे। ये इतना खतरनाक और डरावना मंजर हो जाएगा। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मुझे इस बात का डर ना होता कि तुम अपने कब्रों को अपने मर्दों को कब्र में दफन करना छोड़ दोगे तो मैं अल्लाह से दुआ करता कि अल्लाह ताला तुमको कब्र का अजाब सुना दे। लेकिन कब्र का अजाब अगर इंसान और जिन्नात सुन ले तो दो प्रॉब्लम हो, दो परेशानियां होंगी। पहली परेशानी ये लायक होगी कि लोग जो है मुर्दों को नहलाना और कफन पहनाना छोड़ देंगे और दूसरी परेशानी होगी कि फिर आजमाइश खत्म हो जाएगी, सारे लोग नेक बन जाएंगे, समझ जाएंगे यार कब्र में ऐसा होने वाला है, रुक जा थोड़ी सी जिंदगी है, ये मुख्तसर सी चंद सालों की जिंदगी है, इसमें अगर गुनाह करोगे तो इतना सख्त अजाब होगा। दुनिया में अगर किसी गुनाह की सजा सख्त दी जाती है या जुर्माना लगा दिया जाता है, जुर्माने का ऐलान कर दिया जाता है, तो आदमी जो है ट्रेन में बगैर टिकट के या बगैर उसके सफर नहीं करता या कोई ऐसा काम नहीं करता जिससे वो जो है किसी कानून के पकड़ में आ जाए, तो दुनिया की चीजों को आप चूंकि आदमी सामने देख लेता है इसलिए वो सुधर जाता है। तो अगर आखिरत की और बरज़ख की और कब्र के अजाब को भी इंसान इस तरह से हमेशा देखता रहता
और हर मरने वाले के अंजाम को देखता तो कितने लोगों की आजमाइश खत्म हो जाती, फिर उनको जो है सब सारे के सारे लोग नेक बन जाते। लेकिन ये गैब की गैब के ये परिमान लाने वालों के कबील से चीजें हैं। अल्लाह के जो मोमिन बंदे हैं वो अल्लाह की कही हुई बातों पर ईमान लाते हैं, चाहे उनको देखें या ना देखें, चाहे वो बात समझ में आए या ना समझ में आए। उसके बाद अगला पॉइंट है मुनकर और नकीर। तो मुनकर नकीर की जो है गुफ्तगू वो भी बड़ी तफसीली गुफ्तगू है, और मैं हदीस पढ़ता हूँ। रावी हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा कुबिर अल-मय्यित अव क़ाल अहदुकुम अताहु मलकान अस्वदान अज़रक़ान يقال لأحدهما المنكر والآخر النكير। ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میت کو یا تم میں سے کسی کو مرنے کے بعد قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں جن کا جسم کالا اور آنکھیں نیلی ہوتی ہیں، ان میں سے ایک کا نام منکر ہوتا ہے اور دوسرے کا نام نکیر ہوتا ہے، اور وہ دونوں پوچھتے ہیں تمہارا اس آدمی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ میت کہتا ہے وہی جو خود کہتے تھے کہ اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اس کے رسول ہیں۔ اور وہ تو وہ دونوں کہتے ہیں ہمیں معلوم تھا کہ تم یہی جواب دو گے۔ پھر اس کی قبر ہر جانب سے 70 ہاتھ وسیع اور کشادہ کر دی جاتی ہے، پھر اسے نور سے بھر دیا جاتا ہے، اس میں روشنی کر دی جاتی ہے، پھر اسے کہا جاتا ہے سو جا جو ہے نئی نویلی دلہن کی طرح، جس کو اس کے رشتے داروں میں سب سے محبوب جو رشتے دار ہوئی جگہ گا سو جا۔ وہ کہتا میں اپنے اہل ویال کے پاس چلا جاؤں گا، انہیں یہاں کے حال سے مطلع کروں گا۔ تو کہتے ہیں سو جا اس نئی نویلی دلہن کی طرح جسے صرف اس کا محبوب شوہر ہی بیدار کرتا ہے، جو اس کے گھر والوں میں اسے سب سے زیادہ محبوب ہوتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اسے اس کی خوابگاہ سے قیامت کے دن بیدار کرے گا۔ اور اگر میت منافق ہوگا تو جواب دے گا، مجھے نہیں معلوم، لوگوں کو جو کہتے ہوئے میں سنتا تھا ویسے میں بھی کہتا تھا، مجھے نہیں معلوم۔ وہ دونوں کہتے ہیں تو اس سے کہتے ہیں تم ہم کو نہیں معلوم، ہم جو دنیا میں سنا کرتے تھے تو وہی کہا کرتے تھے، تم ان کا نکیر کہیں گے، ہم جانتے تھے تم یہی جواب دو گے۔ پھر زمین سے کہا جائے گا اسے دبائے، پھر وہ زمین اسے اتنے زور سے دبائے اور بھیجے گی کہ ایک طرف کی پسلیاں دوسری طرف گھس جائیں گی، اور وہ ہمیشہ اسی عذاب کے اندر مبتلا رہے گا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے روز کی قبر سے اٹھا لے۔ تو یہ عبارت ہے منکر نکیر سے متعلق۔ اس سے متعلق پہلا سوال یہ ہے کہ قبر میں سوال کرنے والے فرشتوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ قبر میں سوال کرنے والے فرشتوں کو منکر نکیر کہا جاتا ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ منکر نکیر کس شکل و صورت کے ہوتے ہیں؟ منکر نکیر کس شکل و صورت کے ہوتے ہیں؟ تو اس کے جواب میں عرض یہ ہے کہ منکر نکیر چاہے وہ مرنے والے کی خبر ہو، چاہے نیک آدمی کی خبر ہو، چاہے برے آدمی کی خبر ہو، یعنی چاہے وہ منافق کی خبر ہو، چاہے وہ کافر کی یا مومن کی خبر ہو، کسی کی بھی خبر ہو، مرنے والے کی قبر میں جو منکر نکیر سوال و جواب کے لیے فرشتے آتے ہیں وہ ایک ہی حیات میں ہوتے ہیں، وہ سارے کے سارے کالے کلوٹے ہوتے ہیں اور ان کی آنکھیں جو ہیں نیلی ہوتی ہیں، اور بھی بہت ساری ڈراؤنی شکلوں یا ڈراؤنی کیفیتوں کا تذکرہ اور حدیثوں کے اندر موجود ہے۔ لیکن یہاں صرف دو چیزیں بیان کی گئی ہیں کہ وہ کالے کلوٹے کالی شکل و صورت کے ہوتے ہیں، اور کالے کلوٹے ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی آنکھیں نیلی ہوتی ہیں۔ تیسرا سوال ہے، جب فرشتے قبر میں کافر یا منافق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھتے ہیں تو کافر یا منافق کیا جواب دیتا ہے؟ وہی جواب دیتا ہے کہ جو لوگوں کو میں کہتے ہوئے سنتا تھا وہی کہا کرتا تھا، میں نے قرآن حدیث نہیں پڑھی، میں نے اللہ کی کتاب کو نہیں سمجھا، لوگوں کو جو کہتے ہوئے سنتا تھا وہی میں بھی کہا کرتا تھا۔ تو یہ بات یہاں تک مکمل ہو جاتی ہے کہ منکر نکیر جو ہوتے ہیں وہ ہر قبر میں جاتے ہیں مرنے والے کی قبر میں، اور وہ سب جو ہے کالے کلوٹے اور نیلی آنکھوں والے ہوتے ہیں، اور وہ مرنے والے سے سوال کرتے ہیں۔ تو آج کا درس ہم یہی مکمل کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔